Yeah, someone to some delay. I get cancel Bangalore the railway station stone. KSR Bangalore Kranti Vira Sangoli Rayana Bangalore station. Bangalore station Bangalore station contains some of the back side platform number 7 8 back side some 100 boat in the entry funny entry to stay yesterday. Let's go in there later. So back side में खंडे चांगो ने ये चांगो सोच रहा है अनि जबलो चांगो शूट भाई ट्रेन ये चांगो ट्रेन करे ना हाँ इसके लिए अनि जबलो तो छुड़ो फिर दे रहा छुए दे तो चिकन यावत दे जबलो तो बेस्ट हेलो वेज के रेस्टोरेंट हो चे बैक साइड पे अनि जबलो गिरेशा ले सब गरी पगला ट्रेन साउथ सर्जन चेश कोई अनि यार सॉरी यार पैसेंजर ट्रेन दोस्त कोई ट्रेन ये चांगो दे बैक साइड पे था ये तो मुझ कंस्ट्रक्शन दो दिश चांगो दे ना स्टेशन है चांगो जनशताब्दी एक्सप्रेस शिवमोगा से केएसआर बेंगलुरु आने वाली गाड़ी शीघ्र प्लेटफॉर्म 8 पे आ रही है। Kind attention please. Train number 1209 जनशताब्दी एक्सप्रेस from शिवमोगा to केएसआर बेंगलुरु is shortly arriving to platform number 8. जन शताब्दी प्लेटफॉर्म नंबर 8 लल्ले को रहे सा प्लेटफॉर्म दे पर तो मर से ये ट्रेन फैल है चांगया वो साउथ तरह या दिर्शा पैसेंजर ट्रेन है सर तरह ये ट्रेन रो अंदर जन शताब्दी अंदर चिल्ला सा प्लेटफॉर्म नंबर 8 लल्ले को सा ओन द रेल है मैसूर रो ट्रेन शताब्दी फिर तो शक्ल मूव रहे स्टेशन दादा स्टेशन सांगा तो मी तो समझ अने तो भाई 추치녀 삼스라 추치가 ट्रेन रेलवे स्टेशन 망치 볼 추치가 매라죠 리더직 마십니다. 거기 추샤죠 가도셔. 추브로 리더직 스타. 거울 존에로 추 리더직 마십니다. 혼자 거울 추샤가 되게 감사해서 뭐. 추 리더직 마십니다. प्लेटफॉर्म नंबर 8 ले बोल सा प्लेटफॉर्म नंबर 8 दे दे शताब्दी प्लेटफॉर्म नंबर 8 तो चिकता हो रहा है काम बोट गलती में तो जन शताब्दी जान शताब्दी प्लेटफॉर्म नंबर 8 ले हो रहा है सर ओके ये दा जबलो देने रो रेलवे स्टेशन चांगो हंद तो मुझे प्लेटफॉर्म पूरा दिल्ली दा देवाई न चांगो रोजो बेंगलोर दा चांगो रेलवे स्टेशन ड्रिंकिंग वाटर Bangalore के रेलवे स्टेशन एंड रोजरेशा दून इधर ये जाम में दी बैक साइड रे दून यहाँ सीन शंबार हो
seen it just dela yami mangda the train budeng yami mangush ta ya the train timing de dingol ni do jablo desa mun kimya oldu radio içinde işte 잠시 yapıldı direkt ya 상마 usul chakunang na thochen na subscribe okay yeah bye thank you